नमस्कार दोस्तों, मैं सुवर्णा और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको हायर का फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन चलाना सिखाऊंगी। ये वॉशिंग मशीन ऑटोमेटिकली वाटर ले लेता है वाटर पाइप के थ्रू और वॉशिंग और ड्राइंग करता है 3 स्टेजेस में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने के पहले मेरा रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। आएंगे ये स्टार्ट हो जाएगा। फिर आपके पास 2 लेवल है, या तो आप कपड़ों का लेवल देखकर हाई, मीडियम, हाई, वेरी लो, लो, मीडियम और हाई वाटर लेवल सिलेक्ट कर सकते हैं। या तो यहाँ पे प्रोग्राम्स है, जैसे 1 स्टैंडर्ड मोड है। स्टैंडर्ड मोड में प्रॉपर आपका वॉशिंग होगा फॉर 44 मिनट्स। जीन्स अगर आपको धोनी है तो जीन्स सेक्शन आप कर सकते हैं। अगर कपड़े डेलिकेट है तो आप जेंटल मोड में जा सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है और आपको बहुत जल्दी कपड़ों को धोना है तो आप क्विक वॉश में कर सकते हैं। अगर सिर्फ आपको धोना है और कपड़ों को ड्राई नहीं करना है तो सिर्फ आप वॉश दबा सकते हैं। और अगर आपके कपड़े पहले से ही धुले हुए हैं और आपको ड्राई करना है तो आप सिर्फ स्पिन दबा सकते हैं। यहाँ पे प्रोग्राम दिखाएगा। अगर आपको अभी ये स्टैंडर्ड मोड पे है, सेकेंड वाले जीन्स पे चला जाएगा, थर्ड वाला जेंटल वॉश है, फोर्थ वन इज़ क्विक वॉश, फिफ्थ वन इज़ वॉश एंड सिक्स्थ वन इज़ ओनली स्पिन। अब हम वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल देते हैं। कलर कपड़े और वाइट कपड़े अलग डालना चाहिए, क्योंकि कलर कपड़े से जो कपड़े से कलर निकल रहा है उसको एक साथ नहीं डालना चाहिए। अब वाटर पाइप को अटैच कर लेंगे वॉशिंग मशीन के साथ। ड्रेनेज पाइप को भी नीचे रख देंगे, गंदे वाटर इसी से निकल जाएगा। पावर बटन ऑन कर लेंगे और प्रोग्राम सिलेक्ट कर लेंगे। अब वाटर फिल कर रहा है और हम वॉशिंग पाउडर भी डाल देंगे इसमें। जब वाटर फिल हो जाए तो ये वॉशिंग मोड में चला जाएगा वॉशिंग मशीन और कपड़े को वॉश करेगा। और ड्रेनेज पाइप के थ्रू जितना भी गंदे पानी है सब निकल जाएगा। फिर स्पिन मोड में जाके कपड़े को ड्राई कर देगा। सेकेंड टाइम वाटर फिलअप करेगा और वही सेम प्रोसेस वॉशिंग मोड में जाके कपड़े वॉश करेगा। ड्रेनेज पाइप के थ्रू गंदे पानी निकल जाएगा और स्पिन मोड में जाके कपड़े को ड्राई करेगा। थर्ड टाइम भी सेम प्रोसेस, वाटर फिल करेगा, वॉशिंग मोड में जाके वॉश कर लेगा और स्पिन मोड में जाके कपड़े को ड्राई कर देगा और जितने सारे गंदे पानी है सब निकल जाएगा। हमारा कपड़ा सूख के रेडी हो गया। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, बाय बाय।